जय हिंद यंग फ्रेंड्स। मैं ग्रुप कैप्टन के श्रीवास्तव। Young friends, I'm sure that some of you are watching this channel for the first time. So, ऐसे नए व्यूअर्स के लिए मैं बता दूं कि इस चैनल पर अभी तक मैंने 32 वीडियोस पब्लिश किए हैं और उनमें से कुछ वो हैं जो मेरे जूम लेसन्स के रिकॉर्डिंग्स हैं। लेकिन सब में एक बात कॉमन है कि इन वीडियोस में आपको एसएसबी के बारे में बहुत ऑथेंटिक नॉलेज मिलेगा और आपको बहुत सारी भ्रांतियों से मुक्ति मिलेगी। तो यंग फ्रेंड्स, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको इस तरीके की जानकारी, इस तरीके के प्रिंसिपल्स मिलते रहें रेगुलरली। यंग फ्रेंड्स, स्लाइड को ध्यान से देखें। मैं एसएसबी एस्पिरेंट्स के लिए गाइडेंस प्रोग्राम करता हूं, डोजर इवैल्यूएशन भी करता हूं। इस स्लाइड पे आप देख सकते हैं मेरे नंबर्स, इनको प्लीज नोट कर लें। और अगर आप में या आपके किसी नियर एंड डियर वन को गाइडेंस या डोजर इवैल्यूएशन कम काउंसलिंग चाहिए तो कृपया मुझे इन नंबरों पर संपर्क करें। यंग फ्रेंड्स, आज एक नए ही टॉपिक पर बात करते हैं एंड दिस टॉपिक इज फ्रॉम द सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट। कैसे इस टॉपिक का ख्याल मेरे दिमाग में आया, तो आप में से जो लोग एसएसपी में पहली बार नहीं, आई मीन कई बार जा चुके हैं, उनको एक सिचुएशन मिलती है एसआरटी में, एंड दिस इज आई एम टॉकिंग अबाउट द मेल कैंडिडेट्स। उसमें से एक सिचुएशन आप अक्सर देखते होंगे कि ही वॉज गोइंग फॉर अ मॉर्निंग वॉक और मॉर्निंग हेल्थ रन एंड ही सॉ अ पेडेस्ट्रियन बीइंग नॉक्ड डाउन बाय अ स्पीडिंग व्हीकल। सिचुएशन समझिए, बहुत सिंपल सी है कि आप सुबह सुबह चाहे हेल्थ रन के लिए, चाहे आप मॉर्निंग वॉक के लिए जा रहे हैं या कहीं पर भी जा रहे हैं, और आपके सामने एक ऐसा सीन आता है कि एक पैदल चलने वाला कोई है जो आपसे थोड़ा सा आगे है, उसको एक स्पीडिंग गाड़ी ने उसको नॉक डाउन कर दिया। हाँ, अब इस सिचुएशन के जब रिएक्शंस हम देखते हैं, मेजॉरिटी के रिएक्शंस क्या होते हैं, वो स्टार्ट कहां से करते हैं? नोटेड डाउन द नंबर ऑफ द ट्रक और व्हीकल, टुक द पेडेस्ट्रियन टू द हॉस्पिटल। ठीक, अगर मैं अपने अनुभवों से या जिस तरीके से जो लोग मुझे डोजर इवैल्यूएशन के लिए भेजते हैं अपने रिस्पॉन्सेस, अगर उनको मैं एक तरीके से मैं उनका एवरेज निकालूं तो करीब करीब more than 90% of the people they begin with saying noted down the number of the truck or the vehicle. हम सारे साइकोलॉजिस्ट जब आपस में मिलते हैं तो कभी कभी इन रिस्पॉन्सेस की चर्चा करते हैं एंड वी फाइंड इट एब्सोल्युटली ह्यूमरस। मेंटली आप इस सिचुएशन को जीने की कोशिश कीजिए, ट्राई टू लिव दिस मेंटली। से यू आर गोइंग एंड somebody is about 20 meters ahead of you, कम से कम 20 meters, ज्यादा भी हो सकता है। And now you find that a speeding truck or any other vehicle has knocked down that person. Speeding, ध्यान रखिएगा, the words in this situation, the word in this situation is a speeding truck or a speeding vehicle. Now the other person was hit, he fell down obviously. अब आप मेंटली इस बात को सोचें कि आपका ध्यान सबसे पहले किधर जाएगा। मेरा ख्याल है कि सभी बोलेंगे कि जो आदमी जिसको चोट लगी है उसके ऊपर जाएगा। तो आप शायद एक सेकंड के लिए ठिठकें भी, लेकिन इमीडिएटली आपका ध्यान कहाँ जाएगा? आपका ध्यान जाएगा कि उस व्यक्ति को कितनी चोट लगी है, वो कहाँ पर गिर गया है।
और जब तक आप इस बात को सोचेंगे कि गाड़ी का नंबर नोट किया जाए, कम से कम 4 से 5 सेकंड तो हो ही जाएंगे। अगर आप सबसे तेज करें तो भी, इवन इफ यू आर फास्टेस्ट, यू विल टेक एटलीस्ट 5 to 7 seconds। अब जो हिट का विक्टिम है, जिस व्यक्ति को चोट लगी, जिस व्यक्ति को स्पीडिंग व्हीकल ने हिट किया है, वो आपसे अगर 20 मीटर आगे है और 5 या 6 सेकंड के बाद एक स्पीडिंग ट्रक का नंबर आपको नोट करने का ख्याल आता है, by the time you are taking out any notebook and the pencil or the pen, if you are carrying at all, या आप, आज की बात है, आप कह सकते हैं कि मैं अपने मोबाइल में, तो जब तक आप रिस्पॉन्ड करेंगे ट्रक का नंबर नोट करने के लिए या रिकॉर्ड करने के लिए, ट्रक कितनी दूर जा चुका होगा, सोचिए। लेकिन फिर भी बिना इस चीज को रियलाइज किए कैंडिडेट्स रिस्पॉन्स करते हैं और आज तक करते चले आ रहे हैं। आपने तो नहीं, लेकिन हम जैसे साइकोलॉजिस्ट ने इस बात को जरूर गौर किया है कि ऐसा रिस्पॉन्स विच इज लॉजिकली इनकम्पैटिबल कैंडिडेट्स बार बार क्यों देते हैं। तो उसके पीछे हमें सिर्फ एक कारण नजर आता है कि ये रिस्पॉन्स आपको रटा दिए गए हैं। यंग फ्रेंड्स, आप इस बात को स्वीकार करें या न करें, लेकिन कमर्शियल एकेडमीज में आपको रिस्पॉन्सेज रटा दिए जाते हैं, SRT के, WAT के। समटाइम्स कुछ ऐसे एक्सपेक्टेड सवाल होते हैं, जैसे इंटरव्यू टेक्निक में एक सवाल ऑलमोस्ट यूनिवर्सल है कि व्हाई डू यू वांट टू ज्वाइन द आर्म फोर्सेस, या हाउ मस्ट यू बिगिन योर इंट्रोडक्शन। तो ऐसे इंट्रोडक्शन या WAT के रिस्पॉन्सेज या SRT में जो आपके रिएक्शंस होने चाहिए, वो भी आपको रटवा दिए जाते हैं। यंग फ्रेंड्स, ये रट करके टू रिसीव, रिटेन एंड रिप्रोड्यूस, इस तरीके का ट्रेनिंग मॉडल आपको बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाता है। होना क्या चाहिए? होना ये चाहिए कि आप किसी भी सिचुएशन को सबसे पहले पूरी तरीके से समझें और समझने के बाद आप उसमें अपना रिएक्शन या रिस्पॉन्स दें। बिना सिचुएशन को समझे हुए अगर आप रिस्पॉन्स देते हैं, क्योंकि आपको रिस्पॉन्स रटवा दिए गए हैं, तो बहुत बार वो इनएप्रोप्रिएट हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है कि SRT में हम सिचुएशंस को कैसे एनालाइज करें और फिर उसके लिए किस तरीके से अपने रिस्पॉन्स को सेलेक्ट करें। फ्रेंड्स, आप इस स्लाइड को ध्यान से देखें। स्लाइड का टॉपिक मैंने लिखा है, क्रिएटेड मिसपरसेप्शंस रिजल्ट इनटू रॉन्ग स्ट्रेटजी। एक सेकेंड के लिए इस टॉपिक को और स्ट्रेटजी को थोड़ा सा साइड में कर लेते हैं, और यहां पर जो 3 चीजें लिखी हुई है, स्टिमुलस, इंडिविजुअल एंड रिस्पॉन्स, इसके ऊपर थोड़ा अपना ध्यान केंद्रित करते हैं कि व्हाट एग्जैक्टली इट इज। तो ये क्या चीज है? इसको साइकोलॉजिस्ट कहते हैं SOR, एक्सप्लेनेशन ऑफ बिहेवियर। कोई भी बिहेवियर, कोई भी रिस्पॉन्स, कोई भी रिएक्शन हम कैसे करते हैं, उसका यहां पर पैटर्न दिखाया गया है। तो पहली चीज क्या होती है? इसको हम कहते हैं स्टिमुलस। स्टिमुलस का मतलब या तो कोई सेंसरी इंफॉर्मेशन हो गई, जो कि हम अपने सेंस ऑर्गन से बाहर से रिसीव करते हैं। ये इंफॉर्मेशन हमारे माइंड को रिसीव होता है, हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को रिसीव होता है, और उसके बाद हम क्या करते हैं? हम इसको प्रोसेस करते हैं। प्रोसेसिंग करने के बाद हमें एक रिजल्ट मिलता है, एक इंफॉर्मेशन मिलती है, और डिपेंडिंग ऑन दैट रिजल्ट और इंफॉर्मेशन वी सेलेक्ट अ रिस्पॉन्स।
यही है SOR फॉर्मूला या SOR explanation of behavior. Friends, as far as the stimulus is concerned, the stimulus may be external, like you hear a sound or you see something, and the stimulus could be internal also. Let's say you remembered something, आपको कोई काम करना है जो कि मिस हो गया, या for that matter you remember some happy or something sad, something otherwise, some experience of life. तो stimulus could be external as well as internal. ये समझने की बात है। और दूसरी बात जो समझने की है कि दिस साइकोलॉजी एज अ साइंस, एज अ ह्यूमन बिहेवियरल साइंस, बिलीव्स इन द प्रिंसिपल ऑफ एनॉर्मिटी ऑफ रिस्पॉन्स। मतलब किसी भी एक सिचुएशन में एक व्यक्ति अनेक रिस्पॉन्स दे सकता है, मल्टीपल रिस्पॉन्सेस दे सकता है, और मल्टीपल लोग एक ही सिचुएशन में हो सकता है एक ही रिस्पॉन्स दें, लेकिन उसमें उसके पहले जो इंपॉर्टेंट चीज होती है वो ये होती है कि हम जब प्रोसेस करते हैं तो उस वक्त हमारी साइकोलॉजिकल फैकल्टीज, स्किल्स वो काम करती हैं। तो आप यहां पर देखिए मैंने क्या लिखा हुआ है कि दिस इज प्री बिहेवियरल कंटेंट्स एंड ऑपरेशन। व्यवहार के पहले, रिस्पॉन्स से पहले आपकी इंटेलिजेंस, आपकी मेमोरी, आपकी मोटिवेशन और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, परसेप्चुअल स्किल्स, ये सारी चीजें काम करती हैं, और उसके बाद फिर आप एक किसी कंक्लूजन पर पहुंचते हैं, और वो कंक्लूजन ही आपके रिस्पॉन्स को फिर आगे गाइड करता है। तो होना क्या चाहिए, जो प्री बिहेवियरल कंटेंट्स एंड ऑपरेशंस हैं, यानी जिससे हम प्रोसेस करते हैं, थ्रस्ट या जोर यहां पर होना चाहिए। लेकिन ट्रेनिंग सेंटर्स क्या करते हैं, एकेडमीज, कमर्शियल एकेडमीज या नॉन क्वालिफाइड मेंटर्स आपको ये पूरा जो फेज है, प्रोसेसिंग का फेज है, ये बाईपास करा देते हैं और आपको रिस्पॉन्स करने को, आपकी मेमोरी में रिस्पॉन्स डाल देते हैं। ये सिचुएशन आई तो आप ऐसा रिस्पॉन्स करें। अगर आपसे इंटरव्यूइंग ऑफिसर ने पूछा, ये सवाल पूछा, तो आप ऐसा रिस्पॉन्स करें। तो इससे क्या होता है कि मेमोराइज, प्रैक्टिस, बोरोड आइडियाज, जिसमें आपकी अपनी ओरिजिनलिटी कॉम्प्रोमाइज हो जाती है। तो ये नुकसान है। दिस इज व्हाट इज द टाइटल ऑफ दिस स्लाइड, क्रिएटेड मिसपरसेप्शंस कॉज द रॉन्ग स्ट्रेटेजी। फ्रेंड्स, एग्जैक्टली यही बात अब हम अपने SRT की कॉन्टेक्स्ट में हम बात करते हैं। हमें समझना पड़ेगा कि SRT में, यानी सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट में, सिचुएशंस किस फीड से दिए जाते हैं। अगर ये बात हम समझ लेंगे तो इसके बाद हमारी बहुत सारी चीजें आसान हो जाए। यंग फ्रेंड्स, नाउ प्लीज मार्क माय वर्ड्स, मेरी बात ध्यान से सुने। SRT, सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट में साइकोलॉजिस्ट आपको किन्हीं फिक्स फील्ड से, दो चार फील्ड्स ऐसे हैं जिनके नाम अभी मैं बताता हूं, आपको सिचुएशन उन्हीं फील्ड से मिलती है। वो फील्ड है इंटेलेक्चुअल, सोशल, लीडरशिप और डायनामिक। रिपीट, इंटेलेक्चुअल, सोशल, लीडरशिप एंड डायनामिक। और हर फील्ड से 15 सिचुएशन, देयर आर 15 सिचुएशन फ्रॉम each of these fields. This is the justification of 60 situations. ध्यान रखिएगा, इंटेलेक्चुअल, सोशल, लीडरशिप और डायनामिक। इंटेलेक्चुअल सिचुएशंस क्या है? इंटेलेक्चुअल सिचुएशंस वो हैं जिनसे आप अपनी सोशल और प्रोफेशनल ड्यूटी एज एन ऑफिसर, यू परफॉर्म योर professional and social duties as an officer using your intellectual acumen, intellectual faculties, intellectual strength.
और इसमें आते हैं एनालिसिस, इवैल्यूएशन, क्रिएटिविटी और सोशल लीडरशिप और डायनामिक सिचुएशन। ये क्या चीजें हैं? दीज आर कनेक्टेड विद योर नीड्स दैट कीप यू हैप्पी एंड दे आर मैनिफेस्टेड इन सोशल लीडरशिप एंड डायनामिक बिहेवियर। दोज हु हैव टेकन गाइडेंस फ्रॉम मी, मैं उनको बताता हूं कि दीज आर योर नीड्स विच वी टर्म एज पावर, affiliation and achievement. Power need means it is manifested in your leadership behavior. इसका यही मतलब होता है कि you want to have command and control. Affiliation needs are those which manifest in your social behavior. इस नीड की वजह से आप एक लार्जर ग्रुप का हिस्सा बनते हैं. You get yourself integrated with a group. And dynamic need is the one which reflects on higher achievement motivation. और उसकी वजह से, since your motivation is high, उसकी वजह से you work hard, you take risk, you are not happy and satisfied with the mean achievements. Once again, I assert that the situations in the SRT, they are given to you from these fields: intellectual, social, leadership, and dynamic. And many a time you'll be surprised to know that these situations are given to you in the same order. Young friends, अब बात करते हैं कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इंटेलेक्चुअल सिचुएशन, सोशल सिचुएशंस, या सो फॉर एग्जांपल इंटेलेक्चुअल सिचुएशन लेते हैं. इंटेलेक्चुअल सिचुएशंस आर दोज इन विच यू आर solving a problem, you are solving a problem through your imagination and sometimes by arranging the resources. Problem solving behavior. एक एग्जाम्पल देते हैं. लेट्स से कि he was preparing an important presentation for his office next day. Suddenly his laptop crashed. Right? अब इसमें क्या है? आपको एक सॉल्यूशन देना है. अगर लैपटॉप क्रैश कर जाता है, लैपटॉप इज एन इंपॉर्टेंट रिसोर्स, एन इंपॉर्टेंट मीडियम, तो आप हाउ यू आर गोइंग टू आइदर सब्स्टिट्यूट इट और गेट इट रिपेयर्ड. मींस मीडियम आपको एक रिसोर्स है, आपको योर रिसोर्सफुलनेस, एंड यू मस्ट नो हाउ टू रिप्लेस और रिपेयर वॉट एवर इज देयर. इसी तरीके से अनदर सिचुएशन लेते हैं कि लेट्स से यू हैव टू he was to go from Delhi to Prayagraj for an important and urgent interview. No train reservation was available. अब यहां पर देखते हैं once again, एक train is a medium, it's a means of conveyance, and if one means of conveyance is not available there, then you have to substitute it. So whichever means of conveyance is the substitute that comes to your mind, and if you are writing that he went, let's say, by taxi, or he went by a bus, or he took a flight, so here you have given an example of your intellectual acumen. सोशल में देखते हैं. सोशल में क्या होता है कि you are there and either your friend is there or another group is there, and with that there is a situation of either lack of adjustment or sometimes clash of interest वगैरह वगैरह. For example, he said something in joke, he cracked a joke, but his friend got angry. या समटाइम्स कुछ सोशल कॉन्फ्लिक्ट में
Let's say his classmates wanted to give a dinner party to the retiring professor. He was not in favor of that. He thought that tea party is enough. तो यहां पर क्या हो रहा है? Whatever you are liking, whatever you know others are liking, they are not compatible to each other. Okay. Example of leadership position. Let's see one example that he was playing an important charity match. In the last minute, the captain of the team failed to turn up. अब friends, ये कैसी situation है? Here, a leadership is missing. The position of leadership is missing. And if you feel that you are leader or you could be the leader and you come forward, that means you are filling the gap of the leadership position. Okay. Another situation of leadership. Imagine he was the captain of the college football team. Some of the team members refused to play under his captaincy. The leader is not accepted. Now, ability to influence is the need in the situation. Okay. अब इसको आप किस तरीके से इन्फ्लुएंस करेंगे? I'm leaving it to you. But the core requirement of the situation is how to influence the people to bring to your favor, to your side. Dynamic की बात करते हैं. Let's say dynamic means आपका achievement motivation, आपकी ability to withstand, आपकी ability to or your willingness to suffer for a cause. Huh? Let's say he failed in the examination of a very important professional exam, or he fell ill rather badly and his exams were just 2 days ahead. Yeah, for that matter, let's say you are going for some trekking or marching, in between a team member got injured or you got injured. So इस तरीके की situations आपको दी जाती हैं. Now friends, एक बात मैं आपसे कहना चाहूंगा कि these are the situations from, again, intellectual, social, leadership and dynamic field, and the psychologist expects you to attend intellectual situation with intellectual response या intellectual reaction. Social situations are going to be tackled with your social reactions. Reaction also has to be from that field. However, you are at liberty to pick up a response from any particular field. Depends on how much is your familiarity with the situation, how much you are situationally aware. और यहीं से आपका pattern of behavior, pattern of response पता चलता है. For example, some people, they would like to every time activate their social feed. अगर उनका लैपटॉप खराब हो गया तो फ्रेंड्स के पास चले जाएंगे. अगर उनको एक जगह से दूसरी जगह पे जाना होगा, कोई मीन्स अवेलेबल नहीं है, they will borrow friends motorcycle. Okay. इसी तरीके से अगर somebody is missing in a situation, they will inform one of their trusted people. तो अपने से करने की बजाय they would like to latch on others. ये आपका response pattern है, लेकिन I am again cautioning you that you are expected to write a response from that very field. Intellectual situation is to be responded by intellectual response or reaction. Friends,
जब तक आप सिचुएशन को समझेंगे नहीं, unless you understand this stimulus, perhaps your response will not be appropriate to the situation. That is my basic thrust. Young friends, आज के लिए इतना ही. The crux of the matter is that we must understand the situation or the stimulus so very well before we choose a response. Unless you understand the stimulus or the field from where the situations are asked, perhaps your preparation for the SRT might not be all that well. Young friends, मेरा अगला बैच 18th of March से शुरू हो रहा है. In between, some of you have already contacted me for dossier evaluation also. और मैं आपसे आखिरी बार कह रहा हूं इस वीडियो में कि अगर आपको डोजियर इवैल्यूएशन या गाइडेंस चाहिए तो मुझे उन नंबर्स पे संपर्क करें जो आपने पहले स्लाइड्स में दे रखा है. थैंक यू वेरी मच. गॉड ब्लेस यू. हैप्पी प्रिपरेशंस.